ये है 5 केवीए का स्टेबलाइजर। इसका काम होता है घर में जो भी अप्लायंस लगे हुए हैं उनके प्रोटेक्शन करने का। और जब भी लो वोल्टेज आता है तो यहाँ पे वोल्टेज बढ़ाने का, और हाई वोल्टेज आए तो वोल्टेज को 220 में चेंज करने का, यानी हमेशा 220 रखता है। तो ठीक है, इसमें प्रॉब्लम पहले जान लेते हैं कि जैसे ही पोल से अगर 200 वोल्ट आ रहा है तो ये ओवर यानी हाई वोल्टेज में चला जा रहा है, कट ऑफ करके रेड इंडिकेटर जल जा रहा है और ये सही से काम नहीं कर रहा है। कभी कभी आउटपुट भी नहीं दे रहा है। अगर 100 वोल्ट आ रहा है तो इसे 220 देना चाहिए, तो ठीक है दे रहा है, लेकिन कभी कभी क्या हो रहा है कि कट ऑफ कर जा रहा है और आउटपुट भी नहीं दे रहा है, जैसे कि यहाँ पे देखेंगे। तो इसका फुल डिटेल में मैं वीडियो लाने वाला हूँ, तो इसके लिए आप मेरा इंस्टाग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें ताकि मैं लिंक सेंड करता हूँ, बाकी लोग फॉलो कर लें।